अच्छा जरा एक बात बताइए, आप लोग इसे यहाँ कैबेट बुलाते हैं क्या? मतलब मेरी दुनिया अब मतलब गांव में इसे पत्ता गोभी बुलाते हैं। क्या हुआ? पीछे। पीछे? तुम्हारे पीछे। ओए इंसान, मेरी बात सुनो। फेनरीर, वो खाना मुझे भी खिलाओ। सुनाई नहीं दिया क्या? मुझे भी खिलाओ। ये लीजिए।